तालाब की इतनी खुदाई हुई कि वो खाई हो चुका। आवाज उठाने वालों को कैद कर दिया और पेटी पैक करके रवाना भी कर दिया। उन्हें खोजने निकला तो रम्मो कल्लो ने बताया ट्रैक्टर गैंग ने गाड़ी को रोक दिया। शांति से दौड़ भाग करते वक्त आग बोलते सूरज को हर तरफ आग लगाते देखा। जहाँ देखो वहां से धुआं उठ रहा था। डर के मारे ट्रैक्टर बिल में घुसने लगे। मौका देखकर बूढ़े बाबा ने सारा मटेरियल अकेले ही ढाप लिया। अभी मस्त गोबर गैस बनाने का प्लान। मेरी जंगाओं में होते घर्षण ने मेरी गेंद में आग लगा, लेकिन इसके जीवन में ज्यादा आग वापस आया तो बुलडोजर इतने सारे गर्म ट्रैक्टर देखकर बौखला गया। इतने दिनों तक ट्रक में माल डालने के बाद ट्रैक्टर दिखे तो कौन ना बौखला। ये लोग भी तो बौखलाए हैं।